हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। सो ये वीडियो छोड़ने में कुछ डिले हो गया मेरा, बिकॉज ये जो 1 वीक था इसमें बहुत सारे इश्यू हुआ मेरे साथ। पिछले वीडियो में जैसे कि आप लोग देखे थे कि वॉल्ट्रेक्स का जो साइकिल हम खरीदे थे पिछले बार, तो वो साइकिल मैंने फिर से रिटर्न किया एंड कुछ कारण था उसमें। तो पिछले वीडियो आप लोग देख सकते हो क्या कारण था, उसके चलते हम वॉल्ट्रेक्स जो 2060 है उसको हम रिटर्न किए एंड फिर अर्बन टेरेन 3000 हम बाई किए फ्लिपकार्ट से ही। सो पहले मैं वॉल्ट्रेक्स 2060 रिटर्न करने के बाद मैंने सोचा कि अर्बन टेरेन 3000 खरीदे, क्योंकि वो साइकिल वो सेगमेंट में सबसे बेस्ट मुझे दिख रहा था। एंड मैं उसको ख़रीदने के बाद उसको 2-3 दिन बाद वो रिप्लेस करके वो साइकिल आया फिर मेरे पास। फिर हम सोचे कि रिव्यू बनाएंगे इसका, अनबॉक्सिंग। फिर जब मैंने उसको असेंबल करने के बाद थोड़ा देर चला, अगर हम चला लिए, हम सोचे थे कि फिर पहले हम चला लेंगे फिर आप लोग को बताएंगे कि इसमें क्या है, बिकॉज चलाने के बाद ना हमको समझ में आएगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, फिर से हमको एक्सचेंज ना करना पड़े। तो मेरे साथ वही हुआ, जो कि मैं अर्बन टेरेन 3000 चलाने के बाद कुछ प्रॉब्लम फेस किया। उसमें क्या हो रहा था, उसका सॉकर टायर सब बहुत ही अच्छा था, सस्पेंशन वगैरह सब अच्छा काम कर रहा था। बस उसमें क्या था ना, गियर स्लिप कर रहा था। मैंने एडजस्ट किया वो गियर को, मैंने टेक्नीशियन को भी बुलाया फ्लिपकार्ट से, वो टेक्नीशियन भी ठीक नहीं कर पाया। वो बोल रहा था कि चेन थोड़ा छोटा है, पर वो चेन छोटा नहीं था, वो कुछ लीवर का इशू था। तो उसको मैंने बैरल एडजस्टर से भी एडजस्ट करने की कोशिश किया, पर वो हुआ नहीं। फिर से मैं रिप्लेस किया वो साइकिल को एंड फिर से अर्बन टेरेन का सेम मॉडल हम परचेस किए। तो मेरा पूरा वीडियो में आप लोग देखते रहिए, मैं अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा मेरा साइकिल का, तो कैसे आया इस बार साइकिल एंड पूरा रिव्यू। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। बहुत ही आसान तरीके से आप लोग ये साइकिल को असेंबल कर सकते हैं। 80% असेंबल रहता है, आप लोगों को 20% करना है। ये जो सामने वाला लीवर दिख रहा है आप लोग, क्विक लीवर जो फ्रंट टायर में होता है, बस उसको लगाना है। पहले से एक लीवर लगा हुआ रहेगा जो कि नट है, वो नट खोलने के बाद आप लोग ये स्प्रिंग वाला यहाँ पे आप लोग लगा सकते हैं, क्विक लीवर। देन ये सीट को आप लोग को लगाना है, ये क्विक लीवर वाला सीट है, बहुत ही आसानी तरीके से लग जाएगा। ये एक पाइप का आता है, जो पाइप अंदर इसमें डालने के बाद ये क्विक लीवर लग जाता है सीट में, तो ये आप लोग को बहुत आसानी से लग जाएगा। बस आप लोग को इसके बाद जो हैंडल है, हैंडल बार उसको ठीक करना है, जो अलाइन करना है हैंडल बार विथ टायर, मतलब हैंडल बार को सीधा स्ट्रेट करके वो नाइट जो अलाइन की होता है उसको बस ढीला करके वो हैंडल सीधा करके टाइट करना है। देन ये पैडल आता है, पैडल लेफ्ट और राइट लिखा हुआ रहता है, तो ये लेफ्ट और राइट पैडल को आप लोग को असेंबल करना है ठीक से, जो लेफ्ट है वो लेफ्ट में, जो राइट है वो राइट में। देन ये क्विक लीवर जो है इसको आप लोग को अच्छे से टाइट कर लेना है, जो कि टायर आप लोग को ना निकले सामने वाला व्हील से। एंड यहाँ पे आप लोग का आता है एक फ्रंट लाइट देता है, एक बैक लाइट देता है, एक पंप भी मिलता है अर्बन टेरेन साइकिल के, जो कि बहुत ही अच्छा लगा मुझे, क्योंकि बार बार हमको बाहर जाना नहीं पड़ेगा। और आप लोग यहाँ पे गियर भी देख सकते हो, चेक कर सकते हो कि ओरिजिनल गियर दिया है कि नहीं। यहाँ पे शिमानो का टैग रहेगा, अगर ओरिजिनल गियर है तो ये शिमानो का टैग रहेगा यहाँ पे। एंड यहाँ पे आप लोग देखिएगा जो शिमानो का लीवर आता है, ये लीवर का नीचे एक शिमानो का कोड रहेगा, वो अगर कोड होगा तो ये ओरिजिनल गियर आप लोग को दिया है ये साइकिल, तो आप लोग ये ज़रूर से वेरीफाई कर लीजिएगा। तो अभी आते इसका फीचर्स के बारे में, जो कि 21 गियर इजी फायर शिफ्टर थंब शिफ्टर देता है, ये फ्रंट ब्रेक डिस्क ब्रेक देता है एंड रेयर भी डिस्क ब्रेक देता है। फ्रेम मटेरियल जो है पूरा एल्युमिनियम है, साइकिल विथ एलॉय साइकिल है ये। एंड इसमें फ्रंट सस्पेंशन है, बहुत ही अच्छा से काम करता है बम्पर वगैरह में, क्योंकि इसमें 27.5 इंची का टायर है एंड उसमें बहुत ही अच्छा सस्पेंशन काम करता है, बहुत ही इजीली आप लोग क्रॉस कर जाओगे जो भी हर्डल होगा वो भी। एंड यहाँ पे आप लोग को हम लिए है ब्रांड ब्लैक कलर में, ब्लैक विथ नियॉन येलो कलर। एंड यहाँ पे आप लोग को मडगार्ड नहीं मिलता है, मडगार्ड आप लोग को लगाना पड़ेगा। मैं अगले वीडियो में बोलूँगा कि कहाँ से हम मडगार्ड लिए, एंड टेल लाइट भी लिए अच्छा वाला। तो ये टायर जो मिलता है वो हम लोग को रबर का मिलता है एंड हैंडल बार जो मिलता है 31.8 mm का मिलता है। बाईसाइकिल का जो टूल किट आता है, एक एलन की रहता है, एक टाइट करने वाला रहता है टाइटनर जो कि मल्टी टाइटनर है, फ्रंट रिफ्लेक्टर रहता है, एक बैक रिफ्लेक्टर रहता है, एक गियर जो कि गियर को प्रोटेक्ट करने वाला एक गार्ड रहता है, वो गार्ड भी आप लोग को मिलेगा इसके साथ। यहाँ पे आप लोग इस साइकिल से 6 मंथ का वारंटी भी मिल जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट मतलब वो वारंटी में कवर होगा। तो यहाँ पे फिजिकल डैमेज, टायर एंड ट्यूब का वारंटी वो लोग नहीं देता है, बाकी सबका वारंटी लोग देता है, आप लोग चेक कर सकते हैं फ्लिपकार्ट में, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन। तो मुझे बहुत कोई मेरा कमेंट बॉक्स में बोल रहा था कि कौन सा साइकिल है भैया, कौन सा साइकिल ले, अंडर 15K आई विल सजेस्ट अर्बन टेरेन 3000 इज द बेस्ट साइकिल फॉर यू। आई विल गिव द साइकिल लिंक टू माई डिस्क्रिप्शन बॉक्स, वहाँ से आप लोग चेक कर लीजिएगा, साइकिल का लिंक वहाँ पे दिया हुआ रहेगा। एंड वही साइकिल मुझे बेस्ट लगा, क्योंकि उसका टायर बड़ा है थोड़ा, एंड बहुत कोई बोल रहा था कि छोटा टायर लेने से, मतलब 26 साइज़ जो टायर है उसमें
एक्सीलरेशन बहुत जल्दी होता है। पर हम लोग अगर मतलब मैं थोड़ा नॉर्मल रूट में चलाता हूँ और थोड़ा बहुत ऑफ रोडिंग, बट मेरे को 27.5 अच्छा लगा बिकॉज उसमें हम लोग अगर स्मॉल गियर में भी हम लोग मतलब 1 नंबर गियर में भी अगर हम चलाए और ऊपर चढ़ाई में उठे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, आराम से उठ जाता है। पर थोड़ा जल्दी उठता है 26 से, बिकॉज 26 में हम लोग को ज़्यादा पैडलिंग करना पड़ता है, फिर वो साइकिल आगे जाता है। पर इसमें थोड़ा सा पैडलिंग करने में ही हमका साइकिल मेरा चढ़ाई में चढ़ जाता है, बिकॉज उसका टायर साइज़ बड़ा है। एंड टायर साइज़ बड़ा होने के कारण थोड़ा इस पर फ़ायदा है, जो कि जो लोग रोड में चलाएगा ये साइकिल माउंटेन बाइक, तो वो लोग अगर 27.5 ले मेरा सजेशन में, तो वो लोगों के लिए अच्छा होगा। एंड मेरा प्रॉब्लम हो रहा था थोड़ा बहुत, उसमें टायर छोटा होने के कारण फ्रेम साइज़ भी उसका 17 था, एंड इसीलिए मेरा शोल्डर में भी पेन हो रहा था, तो इसीलिए मैं थोड़ा टायर साइज़ बढ़ा लिया एंड फ्रेम साइज़ का 16 लिया, जो कि अर्बन टेरेन 3000 में मिलता है। उसमें मेरा शोल्डर अभी पेन नहीं हो रहा है, सब कुछ सही है, गियर भी सही चल रहा है। एंड फ्लिपकार्ट को भी थैंक्स बोलना चाहूँगा, क्योंकि अर्बन टेरेन का जो फिट प्लस ऐप है, वो ऐप का वो लोग कोई हमको कॉल किया था नवनीत नाम का, तो वो मुझे टेक्नीशियन भेजा था एंड वो लोग वर्कशॉप में लेके गया था मेरा साइकिल, फिर लीवर चेंज करके मुझे दिया वापस। एंड फिर से बोला कि अगर कोई मेरा दिक्कत आता है गियर स्लिप एंड वगैरह, मतलब कुछ भी वैसे दिक्कत आता है मेरा साइकिल में, तो वो लोग क्या करेगा, फिर से एक टेक्नीशियन को भेजेगा एंड वो टेक्नीशियन ठीक करके देगा। मेरा सजेशन में अंडर 15,000 साइकिल में अर्बन टेरेन 3000 इज़ द बेस्ट साइकिल, तो मैं वही सजेस्ट करूँगा। वर्ल्ट्रेक्स अगर हम कंपैरिजन करें वर्ल्ट्रेक्स और अर्बन टेरेन में, तो आई विल सजेस्ट द अर्बन टेरेन, बिकॉज उसमें हम लोग को फिट प्लस ऐप भी मिलता है और उसमें डाइटिशियन बहुत अच्छा डाइट भी देता है। वो आप लोग को फ्री में 3 मंथ का डाइट प्लान मिलता है और आप लोग वो भी फॉलो कर सकते हो आपका डाइट के लिए या साइकिलिंग वगैरह के लिए, तो भी एक अच्छा प्लस पॉइंट है। सो अगर आप लोग को इस वीडियो में कुछ अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन मिला है तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल, प्रेस द बेल आइकन। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।